और इसी बीच बड़ी खबर, कप सिरप कोल्ड ड्रिंक कंपनी का मालिक गिरफ्तार कर लिया गया है। रंगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार किया गया है। तो बहुत बड़ी खबर, कोल्ड ड्रिंक कंपनी का मालिक गिरफ्तार हो गया है। रंगनाथन गोविंदन की गिरफ्तारी की न्यूज इस वक्त सामने आ रही है। 20,000 के इनाम का ऐलान इस पर था। कोल्ड ड्रिंक कंपनी के मालिक पर उसकी गिरफ्तारी की खबर सामने आई। चेन्नई पहुंचकर एसआईटी ने यह पूरा एक्शन किया और रंगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार किया जा चुका है। तो आपको बता दें 20,000 का इनामी था और मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिंक से अब तक 21 बच्चों की मौत हो चुकी है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे कि कोल्ड ड्रिंक का जो मालिक है कंपनी का, उसकी गिरफ्तारी हो